ये देखिए, आनंद जी अपना सेंटर शुरू किए हैं। अपना सेक्टर? आज का जमाने में जब एजुकेशन का धंधा बना रखा है सबने, ये आदमी फ्री में शिक्षा देता। इसमें से एक दो बच्चा तो पहुंच जाएगा आईआईटी, बाकी बेचारों का क्या होगा? सबका हो गया पूरा 30 का 30। अरे भूख से, थकान से, बुखार से क्या होगा? मर जाओगे। अरे मर तो उसी दिन गए जब गरीब के घर में पैदा हुए। अरे आज राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा।